एक पल में सब कुछ बदल गया। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। क्या आप जानते हैं इसके पीछे का सच? अभी उत्तरकाशी के धराली और हिमाचल के मंडी, शिमला और कुल्लू में क्लाउड बर्स्ट ने घर, सड़क और सपनों को बहा दिया। एक घंटे में 100 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश, फ्लैश फ्लड्स और लैंडस्लाइड्स ने न जाने कितने परिवारों को उजाड़ दिया। उत्तरकाशी में 4 लोगों की मौत हुई है और 50 से ज्यादा लोग लापता है। हिमाचल में 192 लोगों की मौत हुई है और 47 लोग अभी भी लापता है। इंडियन आर्मी, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ दिन रात रेस्क्यू में लगे हुए हैं। पर बारिश और ये जो नुकसान हो रहा है, ये हर कदम पर मुश्किल खड़ी कर रहे हैं। ये सिर्फ नंबर्स नहीं है, हर एक जिंदगी के पीछे एक कहानी है। आपका एक शेयर, एक कमेंट इन परिवारों तक मदद पहुंचा सकता है।